हर कोई हंसने लगा जब लोगों ने सोनू भाई का ये वीडियो देखा, क्योंकि जब हमारे रोहित भाई अपने बुलडोजर से 8 महिंद्रा खींचने का जुगाड़ कर रहे थे, लेकिन 5 ही जुगाड़ हो पाया, तब अनुज भाई ने याद दिलवाना चाहा कि हमारे सोनू भाई का भी एक महिंद्रा ट्रैक्टर है। तब देखो कैसे सोनू भाई इस बात को छुपाने में लग गए ताकि उनके महिंद्रा ट्रैक्टर की बेइज्जती ना हो। कितनी रद्दी आज 4 रगत दी, बाकी आज ही नगर का, फिर 8 अगली बार करेंगे। मिल नहीं रही हमने भाई। छोड़ से बोल के लोगों को स्कीमें बता।